नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शम्मी और आप देख रहे हैं एचपी स्टडीज चैनल को। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं ऑफिशियल आंसर की ऑफ एचपीएससी क्लर्क पोस्ट कोड 692। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि अब इसके बाद आपको क्या करना है, क्योंकि अब ऑफिशियल आंसर की आ चुकी है। तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं, कितने क्वेश्चन आपने सही किए हैं और कितने क्वेश्चन आपने गलत किए हैं, सब कुछ अब आपको पता चल जाएगा। और साथ में आपको आपका रिजल्ट भी पता चल जाएगा। अगर आपने मेरा प्रीवियस वीडियो देखा है कि एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रहने वाली है, अब आपको क्या करना है, कैसे पढ़ना है, टाइपिंग टेस्ट की तैयारी कैसे करनी है, तो आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अगर आपको पता नहीं है तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा, आपको सब कुछ बताऊंगा जो आपको करना चाहिए अब रिजल्ट के बाद। तो दोस्तों, यहाँ पे ए सीरीज जो है आप देख लेना, आपकी जो भी सीरीज़ हो उसको मैच कर लेना इस ऑफिशियल आंसर की से। और ये जो ऑफिशियल आंसर की है, इसकी पीडीएफ फाइल आपको चाहिए हो तो वीडियो के लास्ट में आपको मेरा व्हाट्सएप नंबर मिलेगा, आप मुझे वहाँ पे मैसेज कर सकते हैं। जो भी आपकी डाउट्स हैं, पीडीएफ फाइल चाहिए हो या फिर अदर कोई भी प्रॉब्लम हो तो ज़रूर वहाँ पे मुझे मैसेज कीजिएगा। और दोस्तों, आपको बता दूं, अगर कोई भी आपको प्रॉब्लम लगती है यहाँ पे, ये जो ऑफिशियल आंसर की है, तो ये रही इनकी ईमेल आईडी, ये जो एचपीएसएससी है। तो आप यहाँ पे अपनी क्वायरीज जो हैं वो सेंड कर सकते हैं। तो दोस्तों, ए सीरीज जो है 170 क्वेश्चन थे, इस प्रकार से है। आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं और देख सकते हैं अपने क्वेश्चंस को जो आपने टिक किए हैं। उसके बाद बी सीरीज़ की बात करूं जो मैंने डिस्कस की थी, तो इस प्रकार से है ये। उसके बाद आएगी सी सीरीज़, ये है सी सीरीज़, तो इसमें भी 170 क्वेश्चंस थे। उसके बाद डी सीरीज़, तो आप अपने हिसाब से चेक कर सकते हैं दोस्तों, जो भी आपके क्वेश्चंस सही हुए हैं और जो गलत हुए हैं। अब यहाँ पे मेरा व्हाट्सएप नंबर नोट कर लो। अगर इसकी पीडीएफ फाइल चाहिए हो, कोई भी डाउट्स हो, तो आप यहाँ पे मुझे मैसेज कर सकते हैं। और कोशिश करना फ़ोन कॉल ना करें, क्योंकि थोड़ा सा बिजी होता हूँ तो आपकी फ़ोन कॉल्स पिकअप नहीं कर सकता। तो यहाँ पे ज़रूर मैसेज कीजिएगा। और आपको बता दूँ, अगर दोस्तों आपके 120, 25 या फिर 130 के आसपास क्वेश्चंस सही हुए हैं, यानी कि 60 और 65 इनके बीच आपके मार्क्स बन रहे हैं, तो आप एक काम करना, 1-2 महीने के अंदर अंदर रिज़ल्ट जो है आएगा। और जैसे ही रिज़ल्ट आता है उसके बाद कम से कम आपको 10 या 15 दिन मिलेंगे टाइपिंग के लिए। तो आप ऐसा मत सोचिएगा कि रिज़ल्ट के बाद आपको टाइपिंग की जो प्रैक्टिस है करनी है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं करना। आप दिवाली के बाद यानी कि 8-9 तारीख के बाद ऐसा करना, कोई भी नियर बाय कंप्यूटर सेंटर देखना, वहाँ पे कम से कम 1 महीना लगा लेना। और टाइपिंग ऐसे सीखना कि आपकी जो 10 की 10 उंगलियां हैं वो कीबोर्ड को टच करें। आप कभी भी ऐसा मत सोचना कि 2 उंगलियों से या फिर 3 उंगलियों से आपका टेस्ट क्लियर हो जाएगा, टाइपिंग टेस्ट। ऐसा बिल्कुल नहीं है, आपको 10 की 10 उंगलियां यूज़ करनी है। ये बिल्कुल इफ़ेक्टिव वे है टाइपिंग का। और आपको बता दूँ, 156 टोटल वैकेंसीज थी इस एग्ज़ाम में। तो आपको यहाँ पे 10% जो हैं एक पोस्ट के लिए बुलाए जाएंगे टाइपिंग के लिए, तो 1600 के आसपास टोटल बुलाए जाएंगे। तो आप सपोज कर लेना, क्योंकि जो मेरिट है उसमें जो कट ऑफ रहने वाली है वो थोड़ी सी हाई होगी। तो आप थोड़ा सा डिमोरलाइज मत होइएगा कि आपका जो सिलेक्शन है नहीं होगा। आप ये सोच लेना, अगर आपकी सिलेक्शन इस बार नहीं होगी तो अगली बार आप टॉप पर बनोगे। आपके दिल में या फिर दिमाग में ये बातें होनी चाहिए, डिमोरलाइज कभी भी मत होइएगा। और मैंने आपको बताया ही है, जो अपकमिंग वैकेंसीज़ हैं, जैसे पटवारी की बात कर लूँ या फिर जो हिमाचल प्रदेश कोऑपरेटिव बैंक है उसकी बात कर लूँ, एचपी फॉरेस्ट गार्ड की बात कर लूँ, एचपी पुलिस की बात कर लूँ, कांस्टेबल, सब इंस्पेक्टर या फिर ऑफिसर लेवल की बात कर लूँ, एचएस, नायब तहसीलदार, अलाइड सर्विसेज, या फिर मैं बात करूँ हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट की, तो वहाँ पे वैकेंसी आने वाली है। तो आप स्टडी बिल्कुल भी मत छोड़िएगा, लगातार स्टडी कीजिए। मेरा चैनल आप सभी के लिए काफ़ी मेहनत करता है, जो हमारी टीम है लगातार
यही सोचती है कि आपका एग्ज़ाम कैसे क्लियर हो। तो आप सपोर्ट बनाए रखिएगा, जुड़े रहिएगा हमारे चैनल के साथ। तो दोस्तों, ये थे कुछ एक टिप्स एग्ज़ाम के बाद आपको क्या करना है। अब मैंने आपको अपना व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है। आपके जो भी डाउट्स हैं, जो भी सवाल हैं, पूछिए आप। PDF फाइल भी वहीं पे मिलेगी। और दोस्तों, हमें सपोर्ट करने के लिए वीडियोस को लाइक करो और बेल आइकन को प्रेस कर लो, क्योंकि अपकमिंग जैसे ही कोई भी लेटेस्ट रिक्रूटमेंट आएगी, सबसे पहले आपको मेरे चैनल पर देखने को मिलेंगे ये वीडियोस। तो जुड़े रहिए मेरे चैनल के साथ। फिलहाल दोस्तों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।